Hello friends, welcome to Typo Study. Today we are discussing about Sukov LS. Sukov LS friends relief for cough, bronchodilator and mucolytic. ये फ्रेंड्स कफ में भी मदद करता है। जो हमें सांस लेने में प्रॉब्लम है, अस्थमा, COPD की कंडीशन है, उसमें भी ये मदद करता है। ब्रोंचोडाइलेटर है और म्यूकोलाइटिक जो कि एक एक्सपेक्टोरेंट या म्यूकोकाइनेटिक प्रॉपर्टी का ड्रग है। इसमें फ्रेंड्स लेवोसल्बुटामोल जो कि B2 एगोनिस्ट है, ब्रोंचोडाइलेटर, और हमारा ग्वाइफेनेसिन है। ग्वाइफेनेसिन फ्रेंड्स म्यूकोकाइनेटिक प्रॉपर्टी का सब्स्टिट्यूट है जो म्यूकस को थिन करके उस कफ को आउट कराने में हमारी हेल्प करता है। एम्ब्रोक्सिल भी फ्रेंड्स हमारा म्यूकोकाइनेटिक प्रॉपर्टी का सब्स्टिट्यूट है जो कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। सोनकोफ का फ्रेंड्स हम यूज़ जिन पेशेंटों को अस्थमा के साथ साथ जो कफ उनके जकड़ा हुआ है गले में, थ्रोट में या चेस्ट में कोई जकड़न सी है जिसकी वजह से उन्हें सांस लेने में दिक्कत है, तो उसमें फ्रेंड्स हम सुकॉफ का यूज़ करते हैं, सुकॉफ LS। इसके कुछ फ्रेंड्स साइड इफ़ेक्ट भी हैं, डिजीनेस, वोमिटिंग, नोजिया एंड सल्बुटामोल और लेवोसल्बुटामोल फ्रेंड्स BP भी थोड़ा बढ़ाता है और थोड़ा हमें रेगुलर हार्ट बीट की भी प्रॉब्लम हो जाती है। जिसके साइड इफ़ेक्ट हैं कि जिन लोगों को सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ की प्रॉब्लम होती है, तो फ्रेंड्स ड्राई कफ में हम ज़्यादातर जो हमारे कफ सेंटर को सप्रेस कर देते हैं ड्रग, हमारे जो कफ सेंटर को सप्रेस कर देते हैं उन ड्रग का यूज़ करते हैं, जिसमें फ्रेंड्स हमारा एक कोडीन है। कोडीन हमारे CNS को सप्रेस कर देता है, जिससे जो हमें खांसी हो रही है वो नहीं होती है, वो कफ सेंटर को जाके सप्रेस कर देता है। दूसरा फ्रेंड्स हमारा जो कफ सप्रेस होता है आपने एक फ्रेंड्स हमारा अस्ताकाइन DX नाम से आता है, जिसमें क्लोरफेनिरामीन है, डाइफेनिरामीन है, डाइहाइड्राफेनिरामीन है। तो इसमें फ्रेंड्स अस्ताकाइन DX ये भी फ्रेंड्स हमारा एक जो ये भी कफ सेंटर को हमारे सप्रेस कर देता है, जिससे हमें खांसी नहीं होती है। लेकिन इसमें फ्रेंड्स जो दो सबसे लेकिन फ्रेंड अस्ताकाइन DX में फ्रेंड एंटीहिस्टामिन कैटेगरी के दो सब्स्टिट्यूट पाए जाते हैं, जैसे हमारा एक है क्लोरफेनिरामीन। ये फ्रेंड हिस्टामिन को ब्लॉक करके जो हमें स्नीचिंग और जो हमारा कफ है उसमें आराम देता है। ये हिस्टामिन ब्लॉकर है जो कफ बनने से रोकता है। कोडी लेने के बाद फ्रेंड्स हमको जो साइड इफ़ेक्ट आते हैं उसमें हमारा शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, लाइट हेडेक, नोजिया, वोमिटिंग और स्वेटिंग, डिजीनेस, ये कोडीन के कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। तो कोडीन को लेने से पहले डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन जरूर लें। म्यूकोकाइनेटिक प्रॉपर्टी के ड्रग लेने से कभी कभी क्या होता है, कफ का सीग्रेशन थोड़ा बढ़ जाता है, म्यूकस पतला हो जाता है, जिसकी वजह से कफ बाहर निकलता है, तो कभी कभी रनी नोज वाली कंडीशन भी आ जाती है। ग्वाइफेनेसिन को लेने के बाद ये कंडीशन आ जाती है, तो कभी भी डरे नहीं, वो उसका एक साइड इफ़ेक्ट है।